तो भैया आज हमारे पास में एक पीसी आया है, भैया लेके आए हैं हमारे पास में। इन्होंने कहीं से पीसी बनवाया था। अब इसके अंदर जिस कारीगर ने ये काम कर रहा है, ये देखो, ये मुजस्सिमा बनाया है उसने। ये रेडिएटर यहाँ पे रख दिया, खाली कसने की जगह नहीं है। 360 mm रेडिएटर सपोर्ट नहीं करता है ये पीसी। दिखाते हैं आपको, देखो क्या है इसमें, दिक्कत क्या है वो दिखाते हैं। ये है दिक्कत, ये बस ऐसे रखा हुआ है, ना कोई माउंटिंग है, ना कुछ है, ना ये रेडिएटर सपोर्ट करता है। ओनली फ्रंट में 240 mm लगता है। बट भाई ने ऐसा जुगाड़ बनाया कि इसमें रख दो, रखने से चल जाएगा, काम हो जाएगा। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। और हाँ, ये आए भी इसीलिए है कि ये कूलर खराब हो चुका है। पीसी इनका 100 डिग्री पे जा रहा है, तो इसी वजह से आए हैं। तो ये चीज़ कभी नहीं करनी है अपन को जीवन में। और इस कारीगर के हाथ कटवाने पड़ेंगे, ऐसा लग रहा है मेरे को। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये?